मेरे घुटने से टक टक की आवाज आती है चलने में, बैठने में, खड़े होने में। तो क्या ये कोई प्रॉब्लम है? क्या मेरे नी में कुछ टूट रहा है, डैमेज हो रहा है? तो फ्रेंड्स अंडरस्टैंड दिस। अगर आपके नी से आवाज आती है टक टक की और साथ में दर्द है तो डेफिनेटली कंसल्ट योर डॉक्टर। एक एमआरआई की भी जरूरत पड़ सकती है। और अगर आपके नी से स्नैपिंग साउंड आती है, दर्द कोई नहीं है, तो डोंट वरी अबाउट इट। यूजली इट इज नॉट कॉज फॉर कंसर्न। जैसे कि हम अपने नकल्स को क्रैक करते हैं, इसमें से आवाज आती है, दर्द कोई नहीं होता, तो हम ये नहीं सोचते ये आवाज क्यों आ रही है। ऐसे ही किसी भी ज्वाइंट से आपको आवाज आ सकती है, बट इट इज नॉट कॉज फॉर कंसर्न।